दोस्तों नमस्कार, मैं सरिता मिश्रा आप सभी के पसंदीदा चैनल पर आप सभी का स्वागत करती हूँ। दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही लाभकारी, बहुत ही गुणकारी और बहुत ही जादुई है, इसलिए इस वीडियो को पूरा देखिएगा। फिर अपने विचार कमेंट बॉक्स के माध्यम से आप हम तक अवश्य पहुँचाइएगा। आज की वीडियो में हम कई तरह की एलर्जी के बारे में चर्चा करेंगे। जैसे वर्षा ऋतु आ गई है और बहुत सारे लोग ऐसे हैं, कभी कहीं ड्यूटी पर जा रहे हैं या ऐसे ही किसी कारणवश भीग गए, तो भीगने के बाद तुरंत ही उन्हें छींकें आने लगती हैं और छींकें इतनी आती हैं कि रुकने का नाम नहीं लेती हैं। ऐसे में तत्काल हम कौन सा उपाय करें? यह महसूस नहीं होता कि यह सर्दी खांसी की वजह से है कि एलर्जी की वजह से है, ऐसा क्या हो गया कि हम इसे कैसे तत्काल रोकें। ऐसे में हम आपको एक ऐसे पॉइंट की चर्चा करेंगे जिसको आप लगाएंगे और तुरंत इसका परिणाम देखेंगे। साथ ही साथ एलर्जी कई तरीके की होती है। कभी कभी कोई व्यक्ति वर्षा के पानी से भीग जाने से पूरे शरीर में छोटे छोटे दाने निकलने लगते हैं, खुजली होने लगती है, शरीर में रैशेज हो जाते हैं और समझ में नहीं आता क्या लगाएं, क्या करें, कौन सी दवा खाएं। खुजली होने का नाम नहीं, बात करो तो कहते हैं कि जब तक दवा खाते हैं आराम रहता है, अन्यथा फिर जैसे का तैसे। मैंने बताया भी एलर्जी कई प्रकार की होती है। जिस पॉइंट की हम चर्चा कर रहे हैं उसका नाम है लीवर का पॉइंट है LIV-3 और SP10। इस बीच जो लोग चैनल पर पहली बार आए हैं, जिन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे और आप सभी उससे लाभान्वित होते रहें। जैसा कि हमने बताया, एक्यूप्रेशर एक सरल एवं सहज उपचार पद्धति है, क्योंकि जब एलर्जी होती है, ठीक नहीं होती, तो मन अपने आप में कुंठाग्रस्त हो जाता है तो एलर्जी, नाम बड़ा आसान है, क्या करें, कैसे करें? जैसा कि हमने बताया, यथा ब्रह्मांडे तथा पिंडे, जो ब्रह्मांड में है वही शरीर में है और जो शरीर में है वही हमारे इन दोनों हाथों में है। यहाँ हम दो पॉइंट की चर्चा करेंगे, जिसमें यहाँ हम ब्लैक कलर से लोकेट कर दे रहे हैं। ये हमारा थंब, इंडेक्स फिंगर, मिडल फिंगर। मिडल फिंगर में ये ब्लैक डॉट से हमने इसको लोकेट कर दिया है। यहाँ यह पॉइंट LIV-3 है और यह पॉइंट स्प्लीन का है, जिसका नाम है SP10। ये हमारे दोनों हाथों में है। इसको लगाने के लिए हमें छोटे छोटे मैग्नेट की ज़रूरत है और पेपर टेप की ज़रूरत है। यह मैग्नेट एक तरफ से सफ़ेद और दूसरी तरफ से पीला होते हैं। इसमें सफ़ेद भाग स्किन पर लगा रहेगा और पीला भाग मैग्नेट पर लगा होगा। इसको बड़ी ही सरलता से हम दोनों पॉइंट लगा लेंगे। जैसा कि हमने बताया कि दोनों हाथों में लगाएंगे। इस तरह से सफ़ेद भाग स्किन पर और पीला भाग पेपर टेप पर, इस तरह से लगा करके इसको हम दोनों पॉइंट पर बड़े ही आसानी से लगा देंगे और इसे कुछ दिन तक लगाएं, जब तक कि आपकी एलर्जी पूर्ण रूप से ठीक नहीं हो जाती है। क्योंकि एलर्जी कितनी पुरानी है, कब की है, यह तो आप ही बता सकते हैं। इसलिए कभी कभी कुछ बीमारियां समय लेती हैं और कुछ बीमारियां ठीक हो जाती हैं तत्काल उसमें, क्योंकि एक्यूप्रेशर है ही एक सरल एवं सहज उपचार पद्धति। इसलिए एक्यूप्रेशर अपनाएं, स्वस्थ जीवन बिताएं। धन्यवाद, नमस्कार।